ठीक है, हमारे वाला भी ठीक है। कितना रहा? अभी तो कुछ पता ही नहीं चल रहा था। चलिए करवट लीजिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, एक बार लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। देखो पैर, पैर देखो, देखा कुछ? देखो है ना छोटा बड़ा, लगभग 1 इंच। छोड़ा, अब देखो, ठीक है ना? छोड़िएगा बड़े को, छोड़िए, छोड़िए एकदम लुक छोड़िए, पैर सीधा रखिए, कोई दिक्कत नहीं। आपको कुछ नहीं करना। ऊपर जाइए, लो छोड़िए बॉडी को, लंबा सांस लीजिएगा, छोड़िएगा, सीधा लीजिए, छोड़िएगा, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिएगा, छोड़िएगा, हो गया, छोड़िए, नहीं कमर, हाँ पूरा वर्टिगा। ठीक है। ट्विस्ट करके देखो कमर में, एकदम लाइट ठीक लग मेरा था कमर में मेरा, और यहाँ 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 पीठ ऊपर। ये वाला भी है ठीक। आपको कुछ नहीं करना, ऐसे पकड़िए तो मत, ऐसे पकड़िए, ऐसे पकड़िए, एक पैर को ऐसे लीजिए, छोड़िएगा, देखो चल के तो ठीक हो जाएगा। देखिए ये वाला कैसा है अभी? ठीक है, कमर वाला भी ठीक है। कितना रहा? अभी तो कुछ पता ही नहीं चल रहा था। ठीक है ना? चलिए ठीक, धन्यवाद।